अस्सलामुअलैकुम। आपको खुशामदीद है आज की नई वीडियो में। आप जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि मैं आपको अपने घर जाके अपने पेट्स दिखाऊंगा। तो अभी मैं स्कूल से वापस आ चुका हूँ और अब मैं खाना खाने लगा। खाना खा के और फिर आपसे मिलते हैं। ये देखिए अभी हमारा नाश्ता तैयार हो रहा है। खाना जो दिन का खाना है, फिर जब आप बन जाएगा पूरा तब आपको दिखाते हैं। मैं बताया था अभी खाना बन रहा है, खाना भी तैयार हो चुका है। ये देखें, ये 3 पराठे, ये देखो, और ये लस्सी बन रही है, लस्सी डाली हुई है, अचार है। और जब बंदा इधर स्कूल से वापस बंदा थका होता है और भूख सही लगी तो ऐसे गरम गरम खाना मिल जाए फिर तो क्या ही बात है। अभी हम इसको टेस्ट करते हैं। ये आने वाला थोड़ा इसके साथ लगाते हैं। खाना तो बहुत मज़े का है। और ये देखें, मजेदार। हमने रोटी खा ली जैसे हमने दिखाई थी। अभी हम दिखाते हैं आपको पेट्स बारी बारी। ये पहला हमारा केज है। पहले केज में ये 3 तीतर आते हैं। ये 3 में से 2 मेल है, 1 फीमेल है। ये अपने घर के बच्चे हैं, इनके खाने पीने वाली जगह वो अंदर, इनका कमरा भी है। और नेक्स्ट आपको दिखाते हैं, नेक्स्ट केज ये है। इसके अंदर एक वाइट तीतर, ये भी अपने घर की ब्रीड। हमने ऐसे वाले वाइट तीतर दिखाए तो ये बहुत डरता है भाई। ये देखें, ये भी अंदर चला जाए। और ये देखिए, ये वाले तीतर ऐसे तीतर थे। और ये और वो इसका माँ बाप भी आपको दिखाते हैं। ये तीतर भी हमारे घर की ब्रीड जो मैंने आपको दिखाई नहीं है। और ये वाले बच्चे देखें इधर, ये आपको दिखाते हैं। ये देखें, ये यहाँ पर से है और रौनकी है। इनकी तितरी अंदर चली गई है ना। और ये देखें, और माशाल्लाह ज़रूर कहना है। और आपको एक और चीज़ सोचे क्या होगी, चलो मैं बता ही देता हूँ। पिजन, वाओ ब्यूटीफुल। बहुत थोड़े अंदर भी हैं। वो वाला मैंने कबूतर, वो वाला मैंने पिजन, वो जो आपने देखा होगा वो आसमानी है, वो मैंने खुद पकड़ा था। ये देखे भाई, ये ब्लैक्स, ये दरअसल ये वाला वाइट वाला जोड़ा तो नहीं देख रहा आप। इनके ये वाइट वाले बच्चे सारे हैं। इन जो बच्चे दिए सारे वाइट हैं। और अभी इनका सीज़न भी है अंडे बच्चों वाला, तो अभी ये अंडे बच्चे देंगे। ये देखें माशाल्लाह कितने प्यारे हैं एकदम, माशाल्लाह होगा। ये देख लें। और हमने इनकी केजेस है ऐसे बनाए हैं केजेस। ये एक अमरूद का है दरख्त, साथ में हमने मतलब गार्डन भी है। ये देखें, और ये छोटे छोटे पौधे भी हैं। तो ये था भी, हम अभी यहाँ पर एक पिजन्स की वो बनाएंगे, मतलब कि नया न्यू घर बनाएंगे। ये देखें, ईंटें भी आ चुकी हैं, बस अभी मिस्त्री आने की देर है, वो पता नहीं कब आएगा। और ये अंगूर वाली बेल भी है। और एक दिन आपको मैं अपना पूरा घर भी विज़िट कराऊंगा। देखते अगर आपने कमेंट किया भी अपना घर विज़िट कराओ तो मैं आपको अपना पूरा घर विज़िट करूँगा। एक मतलब ये एक जगह ही है, इसके अंदर 3 घर है। एक में चाचू का और ये 2 हमारे हैं। मैं आपको दिखाऊंगा अभी कैसे हैं। और मैं आपको दिखाऊंगा, गर्मियों में ट्यूशन का टाइम भी होने वाला है तो और ये देखिए हमने अभी हलवा बना लिया, अभी इसको खाएंगे। और इस तरह हमारा इस ब्लॉग का होता है एंड। तो नेक्स्ट सपोर्ट करें। अभी के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।